आ गए हैं चाट बेचने अपनी। पूरे दिन बच्चे यहाँ मेरी बुआ की बिटिया है, माइक्रोनी बना रही है और मस्ती कर रहे हैं। देखो मेरी माइक्रोनी मौसम 3 बजे का समय है दिन का और आज पूरे दिन धूप नहीं निकली है। तो हमारे अपनी चाची के यहाँ छत पे बच्चों की मस्ती देखो। अरे झाड़ू लगी हो, लकड़ी जलाने जा रहे हैं। देखे जाए जलाइयो, चलो रखो फिर रखे दो। झाड़ नहीं छूट रहा है यहाँ, जो है ना लाइट नहीं आ जाई है, चक्कर में बहुत दिक्कत हुई हम लोगों को। वैसे ब्लोर चलते रहते। वो वाला मकान देख रहे हैं आप सभी, पीछे ग्रीन वाला, ये मेरे पापा का है। और ये चाचा वाले मकान पर हम खड़े हैं छत पे। और यहाँ का लुक बहुत अच्छा लगता है। और इधर ये गमले लगे हैं। इस समय भैया गमला सूख गया सब। ये कहाँ पे आ रहे? चांदनी, रात रानी। हाँ ऐसा ही है, रात रानी है ये वाला। गुलाब, ये वो दहलिया। इसमें पपीता बहुत लगे हैं, देखिए नीचे से दिखाए ऊपर तक बहुत पपीते लगे हैं। ये अमरूद तो खड़ो ही, हम सोचे अमरूद पेड़ नहीं है। पेड़ है। माचिस लोकेंद्र भेज दो। लोकेंद्र कहाँ है? कितनी लगी चाट? देखो ठेला वाले आ गए हैं चाट बेचने अपनी। पूरे दिन बच्चे यहाँ कुछ न कुछ खाते ही रहते, कहीं चाट, कहीं चाउमीन, कहीं कुछ हर समय बिकता ही रहता है। खा लिया मैं तुम्हारे लिए। टिक्की नहीं खाना है। हाँ देखो चाची चाय लेके चाची आई है मेरी, और बहुत ठंडी है बहुत। चाय बहुत ठंडी है। हाँ ऐसे दिखाते हैं आप सभी को चारों तरफ का। कथा हो रही है भागवत पड़ोस में ही। इतनी ठंडी में गए नहीं, वैसे जाने का मन था लेकिन नहीं गया, सब यहीं से। माइक्रोनी बन रही घर में, माइक्रोनी नहीं मिली फिर तो माइक्रोनी खाओ। माइक्रोनी मौसी बना रही, मौसी माइक्रोनी बना रहे माइक्रोनी। चलो देखिए हमें कैसे बन रही है माइक्रोनी। अंजलि देखो, ये मेरी बुआ की बिटिया है, माइक्रोनी बना रही है और
चाय के साथ में, क्योंकि शाम का समय नाश्ते में कुछ ना कुछ ज़रूरत ही होता है। तो कहा माइक्रोनी बना ले और चाय तो बन गई है, बस इसको फ्राई करना है अभी। लाओ चाय नहीं चल। माइक्रोनी बट रही है, देखो सबको नाश्ता मिल रहा है, चाय और माइक्रोनी का। थोड़ी का दे, थोड़ी दिया बिटिया। तो यहाँ पर मस्ती कर रहे हैं सभी लोग। माइक्रोनी और चाय चल रही है। और चाची के यहाँ 2 बुआ की बिटिया और हमारे दोनों भतीजे, हमारी दोनों बेटी और एक बुआ का लल्ला, हम चाची सब लोग ऊपर ही हैं, छत पे खा रहे हैं। तो आप सभी बताइएगा हमारी रियल आवाज़ में ये वीडियो कैसा लगा। हमारे इधर सब ऐसे ही बोलते हैं हंसी मजाक में।